একটা প্রবাসীও আমি মনে করি ঈদের দিন সুখে থাকতে পারে না কারণ ঈদের দিন তার ছেলে তার মেয়ে তার মা তার বাবা সবাইকে ছেড়ে এখানে একা থাকতে হয় আবার কেউ কেউ ঈদের দিন ডিউটি পর্যন্ত করতেছে আসলে এটা যে কত বড় দুঃখের একটা বিষয় এটা একজন প্রবাসী ছাড়া আর কেউ বুঝবে না আমি এখনো ভালো আছি না খারাপ আছি শিওর বলতে পারতেছি না আজকে কি মনে হইতেছে না তারপরে নামাজ খাওয়া পড়ে আসলাম এখন ওই শ্যামা বানাইছি বড় ভাইরা শ্যামাই খাইতেছি তাও নিচে বসি बीबी बच्चा सब रो रहा है उधर ईद के दिन होना चाहिए साथ में उन लोगों के साथ जो हम लोग इधर क्या कर रहे हैं आई साइज को कराएं व्हाट्स अप एवरीबॉडी हाउ आर यू ऑल आई एम डूइंग ग्रेट बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी टुडे आई हैव कम हियर इन दिस वीडियो फॉर शेयर विद यू ईद डे दैट मींस ईद उल अजहा टुडे इज डे सो ऑपरेशन ऑफ ईद उल अजहा आई एम मेकिंग दिस वीडियो दिस वीडियो वोंट्स टू बी अ ग्रेट न्यू वीडियो एंड मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो सो यू हैव टू

আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু আমার নাম মোহাম্মদ রাফে তো আমি উনাকে জিজ্ঞেস করব যে আজকে ঈদ আল আযহার দিন আজকে ঈদের দিন দেখেন উপরে একজন পর্যন্ত এখন শুয়ে আছে আজকে ঈদের দিন বলেছে উপরে আরেকজন শুয়ে আছে তো আমি উনাকে জিজ্ঞেস করব ভাই আজ তো ঈদ ঈদ কা দিন है तो आज आपका दिल का हालत कैसा है भाई दिल का हालत यह है कि जितने भी हमारे भाई हैं जो भी बाहर आउट ऑफ कंट्री में फैमिली को छोड़कर रह रहे हैं हम लोग जो ईद मनाए गए हैं के अगेंस्ट जाके हमारे साथ में फैमिली वाले भी नहीं है तो थोड़ा सा गिल्टी फील होता है कि बचपन से लेके जब तक समझदार हो जाते हैं अपने फैमिली वालों के साथ में ईद मनाते हैं तो कितनी खुशी की बात होती है चार से एक हफ्ता पहले से हम लोग तैयारियां करते हैं सब कुछ है सब कुछ लाना होता है कपड़े के मैचिंग की चप्पल पहननी होती है सब कुछ जब एक आदमी अपने किसी चीज के लिए जब बाहर निकल जाता है तब वो अकेले जब ईद मनाता है तो उसको पुराना भी कपड़ा पहन ले कुछ भी मिल जाए वो पहन के अपने ईद मना लेता है क्योंकि वो बाहर है इसलिए अपने घर वालों के लिए बाहर पड़ा हुआ है ताकि वो अपनी तो प्रॉब्लम घर तो वाले आप खुश साथ हो जी जी माशाला से सुबह बात हुई सलाम वगैरह किया मुबारकबाद दी मम्मा ने फोन मम्मा ने फोन करके मम्मा को फोन किया तो मम्मा देखिये मेरे को रोने लगी तो कैसे बात करना असल एक्चुअली बात करने का बात फीलिंग्स कैसे गुड नहीं है फीलिंग अच्छा नहीं है क्योंकि दिस टाइम वो घर में रहेगा वो पापा मम्मा सब लोग साथ में रहते हैं साथ में रहते हैं जी अभी कोई भी नहीं कोई नहीं, कोई नहीं।, नहीं। अकेले तो शॉप बिकोस मेला के फीलिंग्स फीलिंग्स गुड नॉट गुड इसका इसका हालत इसका हालत कैसे है ईद का दिन है आज उसका हालत कैसा है भाई प्लीज यू कैन टेल समथिंग योर फीलिंग्स সালাম আলাইকুম প্রথমে আমি বলি আমি এখনো ভালো আছি না খারাপ আছি শিওর বলতে পারতেছি না আজকে মনে হইতেছে না তারপরে নামাজ ক্ষমা পড়ে আসলাম এখন ওই শ্যামা বানাইছি বড় ভাইরা শ্যামাই খাইতেছি তাও নিচে বসে আমার এখানে একটা বসার মতন কিছু নাই ছিল মানে সরাই ফেলছে মানে ওদের জন্য এখন কি করব বুঝতেছি না আর কিছু কিছু আছে मनी टीवल हो जाए हो तो बाल थक पे चुस्त सलाम वाले के मुबारक भाई हाँ हाँ फिरोज भाई आज तो ईद उल अज़हा मतलब ईद का दिन है तो आज का दिन है आपका हालत कैसे है हालत तो ठीक नहीं है भाई क्योंकि इधर का बकरा ईद और इंडिया का चाहे बांग्लादेश का बकरा तो अलग तरीके से होता है इधर अलग तरीके इधर आदमी है ड्यूटी करने वाला आवाज पढ़ने के आया उसके बाद भी कितना ड्यूटी किसी आदमी का एक दिन छुट्टी है दिन तीन चुटी। ऐसा छुट्टी के लिए केवल बस स्थान नहीं अब बांग्लादेश में रहेगा या इंडिया में रहेगा उधर अपना आदमी कोई भी या बकरा काटेगा नहीं तो गौ काटेगा उसको अपना देखेगा और रिश्तेदारों में बांटने का है बकरा इधर थोड़ा घूमेगा ये सब इधर कुछ भी नहीं है आओ, आओ। फिर सो जाओ, ड्यूटी से अभी फीलिंग्स कैसे आपका है, आपका बीबी भी, भी, भी है मदर फादर सब भी है ईद का दिन तो आज कोई भी नहीं है क्या बता रहे बीबी बच्चा सब रो रहे है उधर ईद के दिन होना चाहिए साथ में उन लोगों के साथ जो हम लोग इधर क्या कर रहे पैसा जो कराए মতল হ্যা ভাই সব প্রবাসী কী হালত হিসকা ও প্রাসী কি বাতক সময় যে মে হালত কেক মা উধার বাপ উধর হা ভাই উধারা কবি কাম ঠিক ভাই বহু আচ্ছা ভাই জন দেখে নেই হোলা হালত প্রবাসীদের হালত আসলে একটা প্রবাসীও এই প্রবাসে আমি মনে করি যে ঈদের দিন সুখে থাকতে পারে না ঈদের একটা প্রবাসীও আমি মনে করি ঈদের দিন সুখে থাকতে পারে না কারণ ঈদের দিন তার ছেলে তার মেয়ে তার মা তার বাবা সবাইকে এখানে একা থাকতে হয় আবার কেউ কেউ ঈদের দিন ডিউটি পর্যন্ত করতেছে আসলে এটা যে কত বড় দুঃখের একটা বিষয় এটা একজন প্রবাসী ছাড়া আর কেউ বুঝবে না সবাই দোয়া করবেন প্রবাসীদের জন্য আল্লাহ সময় প্রবাসীদের ভালো ওয়া রাহমাতুল্লাহ